हर साल अलग अलग वैरायटी की मूर्ति मंगाना पड़ता है क्योंकि तो एक ही मूर्ति चलाएंगे तो ना व्यापारी लेता ना रिटेल काउंटर वाले लेते सभी को अलग अलग चाहिए हर साल इसका पीओपी जो होता है राजस्थान से आता है और इसका जो काता लगता है नारियल का वो तमिलनाडु से आता है और कलर बॉम्बे है नहीं, नहीं हमारा नाइन्टी तेलंगाना ए और तेलंगाना में टोटल हमारा होलसेल जाता है नांदेड़ मदी जो है त्या भागामध्ये गणपतीच्या मूर्त्या तयार होणाऱ्या ज्या खूप मोठ्या मोठ्या फॅक्टरी आहेत त्या फॅक्टऱ्यामध्ये आपल्या लहान्यात लहान मोठ्या त्या मोठ्या सर्व गणपतीच्या मूर्त्या तयार करून मिळतात तेच आपण या व्हिडिओमध्ये बघणार आहोत मित्रांनो माझ्या चॅनल जर नवीन असाल तर चॅनलला सबस्क्राईब करा आणि जे बालचं बेल आयकन आहे त्याला ऑलमध्ये क्लिक करा चला तर मित्रांनो चालू करूया आजचा ब्लॉग गो गणपतीचे जे साचे असतात त्या साच्यामध्ये गणपती जेव्हा तयार होते तयार झाल्यानंतर मित्रांनो या ठिकाणी ते गणपती ठेवण्यात येतात आणि आता सध्या जे पावसाचं वातावरण असल्यामुळं ते रॅप करून ठेवलेले आहेत आणि इथं काय आपल्याला दिसाले यांना काय केलं जातं गाड्यावरती ठेवून ते गाडा नंतरच्याला गोडाऊन मध्ये नेऊन ते गणपती पूर्ण ठेवण्यात येतात कलरिंग साठी फायनल जे टचअप असते तिथं ठेवण्यात येतात

तर मित्रांनो माझ्या पाठीमाग तुम्ही बघू शकता इथं चंद्र मूर्ती आर्ट आहे आणि इतर काही गणपती जे आहेत ते तयार झालेले आहेत आणि इथं बघू शकता तुम्ही काही गणपती जे आहेत तयार झालेले त्याला रॅप करून ठेवलेले आहेत पाणी वगैरे पाण्यानं खराब होऊ नये त्यामुळे आणि मध्ये आहे मित्रांनो कशा कशा प्रकारचं काम चालू आहे कसे कशा प्रकारचे गणपती आहेत ते सर्व आपण बघूत या तर इथं बघू शकता सध्या कलरिंगचं काम चालू आहे गणपतीची मूर्ती तयार केल्यानंतर त्याला कलरिंग वगैरे सर्व व्यवस्थित खूप बारीकीचं काम असते नाजुकीचं काम असते खूप काम वगैरे सर्व व्यवस्थित झाल्यानंतर त्याला रॅप करून तिथं वरती ठेवण्यात आलेला आपण बघू शकता मित्रांनो इथलं जे आड, जे वर्कशॉप आहे चंद्रमूर्ती आर्ट तिथले जे ऑनऑनर आहेत त्यांच्याशी थोडी बहुत आपण माहिती घेऊत नमस्कार चंद्रसिंह ठाकूर रोड साहि बाबा ट नांदेड़ ये जो मूर्ति है वो कितने साल से आप बनाते मतलब इसमें कब से ये मूर्ति तैयार करने का काम करते हैं आप प्रोडक्शन होता है नवंबर नवंबर से चालू हो जाता है नवंबर से लेके दुर्गा देवी बैठने तक काम चालू रहता है मेरे पास तीन फुट से लेके दस फिट तक अवेलेबल रहता है बीच का सभी साइज तीन फुट से लेकर दस फुट तक इसका पी पी जो होता है राजस्थान से आता है और इसका जो काता लगता है नारियल का वो तमिलनाडु से आता है और कलर बॉम्बे खरीदी है बॉम्बे नांदेड़ नांदेड़ में यरम वॉट से उसके पास भी कलर मिलते हैं ये मूर्ति एक मूर्ति तैयार होने के लिए कितना टाइम लगता है फिर पी ओ पी की एक मूर्ति तैयार करने के लिए दिन में से दस बारह मूर्ति तैयार हो जाते हैं एक नहीं दस बारह तैयार होते पी ओ पी में तैयार मतलब वाइट पेंटिंग के लिए समय बाद में तीन महीने पहले देते हैं हम तो ये जो मूर्ति है इसके जो साइजेस बड़े बड़े इसके प्राइजेस उसके हिसाब से रहते पैसे तीन फीट तो से लेके दस फीट तक सबका प्राइस अलग अलग होता है साइज के ऊपर जिसे तीन फीट की है तो होलसेल कस्टमर आता है तो कम से कम उसको एक दो हजार से लेके पच्चीस सौ तक का दस फीट की मूर्ति लास्ट वाली तो होलसेल के लिए समझो चौदह हजार से लेके पंद्रह हज़ार तक रिटेल की कीमत अलग होती है तो, तो होलसेल का व्यापारी चार लाख तीन लाख दो लाख का माल उठाता ना आपकी ये जो मूर्तियाँ है जो आप यहाँ पर तैयार करते हैं, उसको ये लोकल जो सिटी है यहीं पे सेल होते हैं या बाहर भी जाते हैं नहीं नहीं हमारा 99% नाइन परसेंट तेलंगाना एपी और तेलंगाना में टोटल हमारा होलसेल जाता है फाइव परसेंट में जितनी भी गड़ो है फाइव सिर्फ नांदेड़ के लिए माल रहता है टोटल नांदेड़ का मेरा ही नहीं टोटल नांदेड़ का आपने बताया कि ज़्यादातर 95 जो है पूरा बाहर जाता तेलंगाना साइड में तो ये नांदेड़ में जो मार्केट में जो गणपति बेचने के लिए सेल करने के आते वो यहीं से नहीं आते मतलब बाहर से आते नहीं रिटेल काउंटर के लिए नांदेड़ से भी आते और तुम्हारे जैसे गया छोटा मूर्ति नगर हो गया तुम्हारे लोहा हो गया अरदापुर हो गया और प्रॉपर नांदेड़ के भी मूर्तियाँ यहाँ लोकल मार्केट में रहते रहते रिटेल काउंटर के लिए हम भी देते हैं लोकल वालों को नादेड़ में लेकिन ज़्यादा से ज़्यादा माल अपना तेलंगाना में आता है और आंध्र प्रदेश में नांदेड़ में जो माल रहता प्रॉपर नांदेड़ का भी रहता पाँच परसेंट मूर्ति बोले तो कम से कम पाँच पाँच छः हजार मूर्ति नादेड़ में रहते नांदेड़ वालों के तो वो रिटेल काउंटर होता हूँ और ये हर साल अलग अलग डिजाइन में आते हर साल अलग अलग वैरायटी के मूर्ति मंगाना पड़ता है क्योंकि तो एक ही मूर्ति चलाएंगे तो ना व्यापारी लेता रिटेल काउर वाले लेते सभी को अलग अलग चाहिए हर साल और इसका खर्चा कम से कम नहीं बोले तो हर कारखानेदार को 20 लाख 25 लाख कम से कम 10 लाख साचों का खर्चा आता है डाई बनाने का हर साल चंद्र आर्ट चंद्रशिया ठाकुर कॉन्टैक्ट नंबर नाइन